अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम लोग हड़प्पा से चलते चलते एक जगह पहुँचे हैं जी। हम साहिवाल की तरफ जा रहे हैं तो रास्ते में एक जो है ना डेयरी फार्म हमें दिखाई दिया तो हम रुक गए। तो इधर जब हम आए तो उन्होंने हमारा बड़ा इस्तकबाल किया जी। ये हसन मंजूर साहब हैं, थैंक यू वेरी मच जी। आपने हमारे लिए ये इतना अरेंजमेंट किया, हमें वेलकम किया। अच्छा मुझे हसन भाई ये बताइएगा, ये जो गाय है ये किस नस्ल की आपके पास है? ये होल्स्टन फ्रीजियन है एक्चुअली, और इनको ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट किया गया है। अच्छा जी। तो ये क्या आपके जहन में ऐसी बात है, आपने किस लिए ये इतने दूसरे मुल्क से इंपोर्ट की हैं ये गाय, क्या वजह थी? उसकी वजह ये थी कि एक तो इनकी मिल्क प्रोडक्शन जो रेगुलर यहाँ की बेशक साहिवाल नस्ल की एक मशहूर है, लेकिन उनकी निस्बत ज़्यादा इनकी मिल्क प्रोडक्शन है। अच्छा। और दूसरा ये कि इनके जो से नंबर ऑफ़ काफ्स हैं, मतलब जो इनके बच्चे नंबर ऑफ़ काफ्स जो हैं वो इनके ऑलमोस्ट 7 to 8 हैं। अच्छा। और नॉर्मली जो है वो उनकी वो इतना ज़्यादा दूध नहीं देती, उनका जो सा मैक्सिमम प्रोडक्शन है वो रह जाती है तकरीबन 20-25 लीटर्स तक। इनकी जो सी मैक्सिमम प्रोडक्शन अभी तक जो सुनने में आ रही है, हाँ। वो इनकी गई है 30-35 लीटर्स अ डे पे। अच्छा सही। तो आपके पास जो है उनकी कितनी है ऑलमोस्ट? अभी ये फ्रेशली इंपोर्टेड हैं और अभी ये मिल्किंग पे नहीं आई। अच्छा। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये मज़ीद 1 या 2 महीनों तक ये मिल्किंग पे आ जाएंगी। तो फिर हमारा ये क्योंकि फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है। अच्छा। तो इस वजह से कोई भी एग्जैक्ट फिगर नहीं बताया, अवेलेबल नहीं है आपके पास? अच्छा अच्छा अच्छा। तो वैसे कैसा जानवर है आपने रखा हुआ है ना, आप क्या क्या फील करते हैं? ये फ्रेंडली है या गुस्से वाला है या किस टाइप का है? ये बहुत ज़्यादा फ्रेंडली जानवर है। जिस तरह से मतलब पाकिस्तान के जानवर दिलेर होते हैं ना कि सही में ऐसे भी तैसे इनके अंदर वो चीज़ नहीं, ये बड़ा फ्रेंडली सा जानवर है। अच्छा, यानी आप इसके साथ प्यार करेंगे तो ये भी रिटर्न करेगा? रिटर्न करता है, बिल्कुल ज़बरदस्त। तो और कोई ऐसी बात जो आप बताना चाहें मेरे नाज़रीन को इन गाय के बारे में या अपने इस प्रोजेक्ट के बारे में? बेसिकली इस प्रोजेक्ट को शुरू करने का मकसद ये था कि क्योंकि दूध एक ऐसी बेसिक नीड है जो आपको मतलब पैदा होने से लेकर आपको हमेशा जब तक आप हयात हैं आपकी वो बेसिक नीड रहती है। बिल्कुल रहती है। तो इस मुल्क के अंदर आपको उस बेसिक नीड के अंदर ही इतनी मिलावट क्या की जाती है कि आपका स्टमक जो है वो उसको प्योर हालत में एक्सेप्ट ही नहीं कर पाता। अब आप इवन अगर लाहौर चले जाएं उनको जाके आप प्योर मिल्क दें तो वो कहते हैं जनाब ये हमें हज़म नहीं होता। सही। तो हमारा जो इस प्रोजेक्ट पे फोकस करने का की वजह थी वो यही थी कि एक आम बंदे को प्योर मिल्क जो है वो उसके अप्रोच के अंदर होना चाहिए, क्योंकि कम से कम चले अमीर बंदा तो पी लेता है, असल मसला तो गरीबों का। हाँ ये बात सही है आपकी। यानी कि आप ये कह लें कि जस्ट लाइक जैसे एक काज होती है उस तरह आप इस प्रोजेक्ट को लेके जाना चाह रहे हैं कि ये आपकी जो सप्लाई है वो बिल्कुल आम आदमी तक पहुँचे। बिल्कुल इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह आप इस फार्म के जो प्रोडक्ट्स हैं ना वो इंशाल्लाह मार्केट में जल्दी देखेंगे सही डेयरीज के। तो इस तरह कीजिएगा जब आपकी प्रोडक्शन स्टार्ट हो आपकी प्रोडक्ट्स की तो मुझे आप बुलाएंगे तो मैं आ जाऊँगा और वो भी दिखाऊँगा लोगों को कि ये कौन सी प्रोडक्ट जनरेट हो रही हैं। ज़रूर, क्यों नहीं। बहुत खुशी हुई जी आपसे मिल के। और इसके अलावा कुछ और कहना चाहेंगे जो आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहेंगे, किसी को मोटिवेट करना चाहेंगे कि इस बिज़नेस में आएँ, तो आप मेरा चैनल हाजिर है। मैं लोग अपने मतलब आपके व्यूअर्स तक यही मैसेज देना चाहूँगा कि मतलब ये एक ऐसा बिज़नेस है जो समझ लें कि आप एक नेकी के तौर पर कर रहे हैं, आप अपना प्रॉफिट तो कर रहे हैं, लेकिन इससे आपको अगर आप उसको सही तरीके से लेकर चल रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि ये आपके प्रॉफिट से ज़्यादा जो आपको नेकी मिल रही है वो लोगों को मोटिवेट करने के लिए काफ़ी है, क्योंकि सही दूध की प्रोडक्शन इस टाइम इतनी शॉर्ट है कि जिसका आपको बताया नहीं जा सकता। बहुत मैं खुद इफेक्टिव हूँ जी, मैं एक नंबर दूध मिलता ही नहीं है रावलपिंडी में, तो ये तो बड़ा मसला है ये। बस ये अगर मतलब अगर आपकी इंटेंशंस अगर सही हो ना इस फील्ड के अंदर तो मेरा नहीं ख्याल कि आप किसी चीज़ से इफ़ेक्ट हो सकते हैं। जिंदाबाद। अरशद भाई, ये हमारे फार्म पे इधर डेरे पे एक नीली बार भी खड़ी है। इसकी नॉर्मली जो है वो दुम जो है लंबी होती है और बॉडी स्ट्रक्चर जो है वो बड़ा स्पेसिफिक है, और ये जो सी ऊपर इसके कर्व है ना ये बड़ा प्रोमिनेंट सा होता है। और इस गाय की प्रोडक्शन जो है अगर आपको प्योर नीली बार मिल जाए ना भैंस,
तो उसकी मिल्क प्रोडक्शन जो है वो 20 लीटर्स अ डे पर चली जाती है। अच्छा। भैंस में और गाय जो सी ऑस्ट्रेलियन अभी आपने विज़िट किए हैं उनमें ये फ़र्क है कि वो 3 टाइम मिल्किंग उनकी मिल्किंग जो है वो 3 टाइम होती है, इनकी 2 टाइम होती है। बाकी इनके दूध में पाकिस्तान में एक और बड़ा मिसकंसेप्शंस हैं कि आपके जनाब जो सी भैंस है उसका दूध ज़्यादा मकबूल है क्योंकि जनाब उसके अंदर मक्खन ज़्यादा निकल आता है, मलाइयाँ ज़्यादा निकल आती हैं। हमारे घर की जो सी ख़वातीन है वो भैंस के दूध को ज़्यादा करती हैं, पसंद करती हैं। लेकिन अगर मेडिकली देखा जाए ना तो ये दूध 2 तरह के आते हैं, मतलब 2 कैटेगरीज़ में इनको फॉल करते हैं। एक होता है A1 और A1 क्वालिटी और एक होती है A2 क्वालिटी। तो जौन सा भैंस का दूध है ना वो फॉल करता है आपका A2 कैटेगरी के अंदर, और जो गाय का दूध है वो आपका फॉल करता है A1 कैटेगरी के अंदर, क्योंकि उसके अंदर फ़ैट्स कम है बनस्बत भैंस के, और वो आपकी इम्यूनिटी और आपके स्टमक के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और आपकी इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा तेज़ी इन्हांस करता है, बेहतर तरीके से उसको स्ट्रॉन्ग करता है, और आपके जौन सा कह लें कि बेसिक रिक्वायरमेंट्स है ना वो ज़्यादा जल्दी पूरी करता है एज़ कम्पेयर टू A2 के। अगर आप इसको सूंघेंगे तो इसमें ना आपको स्मेल आएगी एक बड़ी ही प्यारी। सही। और इसके अंदर एक्चुअली जो ये ग्रेन्स हैं मकई के, उनकी फर्मेंटेशन होगी इन दी एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। अच्छा। ये वही प्रोसेस है जो बियर में या अल्कोहल बनाने में यूज़ करते हैं। सही। तो ये उसकी फर्मेंटेशन से इसकी फूड की क्वालिटी जो है वो इन्हांस हो जाती है। राइट। इसकी और इसी वजह से ये फिर सारा साल एक दफ़ा आपने इसको काट के रखा हुआ है, ये ख़राब नहीं होती 4-5 साल तक। वाह। और ये हमें 400 से लेकर 450 रुपये मन तक मिलती है। अच्छा। मतलब पड़ती है अगर हम खुद बनाएं तो बाज़ार से ये आपको मिलेगी 800 रुपये मन। अच्छा। तो ये सारा साल हम यूज़ कर सकते हैं। और ख़ास तौर पे जब वेदर इतना कंफर्टेबल नहीं होता कि आप खेत से जाके इसको काटें, तो ये आपके पास स्टोर में पड़ी होती है, तो वहाँ से उठा के आप इसको डाल देते हैं। और जो ये कैटल्स हैं या ये कॉज हैं, इनकी प्रोटीन और जो इनकी कैल्शियम, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, उसकी सारी जो मिक़दार है वो जो उसकी जो ज़रूरत है उसकी बॉडी को, ये उसको पूरा करती है। थैंक यू। और ये बेहतरीन नेमुल बदल है किसी भी फूड का। सही। और इवन जो तूड़ी है, जो जिसको हम स्ट्रा कहते हैं, वीट स्ट्रा, जो हमें मिलता है जब हम वीट काटते हैं तो बाकी जो रेजिड्यू है वो स्ट्रा है और उसको काट के तूड़ी बना लेते हैं, वो भी इससे महंगी है। तो इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं कि वो अगर 500-600 रुपये मन मिलती है और उसके अंदर सोया फाइबर के कोई ग़िज़ाइयत नहीं है, तो क्यों ना हम अपना साइलेज बना के एक दफ़ा रख लें। और फिर अगर आपने 40-50 या 100 एनिमल को डालना है तो ये 15 मिनट की गेम है कि आप अपनी जगह से उठाएं, साइलेज प्लेस से इसको उठाएं और इसको ट्रे में फीड करवा दें अपने एनिमल्स को। तो वो आपका सारा मतलब टाइम जो है वो इनकी केयर पे बाकी जो है आप सर्व कर सकते हैं। और दूसरी जो इसकी इम्पोर्टेंट है, अगर वेदर बारिश हो रही है 2-3 दिन 4 दिन, तो 100 एनिमल का आप चारा कलेक्ट ही नहीं खेत से कर सकते। तो ये आपके पास पड़ी होती है, इसको ट्राली पे रखें और ला के इधर इसकी जो फीडिंग कैनाल है, इसको हम फीडिंग कैनाल कहते हैं, तो इस पे ला के इसको इनके आगे स्प्रेड कर दें तो ये खा लेती हैं। और इसके अलावा इसके साथ सिर्फ हमें सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसको मीठा सोडा कहते हैं,
क्योंकि ये थोड़ी सी एसिडिक होती है, क्योंकि इसकी फर्मेंटेशन हो गई होती है और इन दी एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो इस वजह से इसकी जो फर्मेंटेशन है उससे इनकी जो एसिडिटी है वो बढ़ जाती है स्टमक की, एनिमल्स की। तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम फिर सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसको आमतौर पे मीठा सोडा कहते हैं, जो आमतौर पे घरों में हम इस्तेमाल करते हैं, तो उसकी 100 से 200 ग्राम जो डेली की सुबह और इतनी ही इसकी शाम को देते हैं। और सेकंड इनकी जो मेजर रिक्वायरमेंट है मिनरल्स की, जो नेचुरल मिनरल्स आपको फास्फोरस, कैल्शियम और इस तरह से दूसरी मिनरल्स मिलते हैं, तो वो हम बाज़ार से बनी बनाई जो किसी भी कंपनी, जो मल्टीनेशनल कंपनी है या लोकल कोई अच्छे ब्रांड वाली कंपनी है, उससे लेके इसको डाल देते हैं। बाकी इनकी वैक्सीनेशन हम कर देते हैं। मतलब जो भी डिज़ीज़ आने वाली होती है, 3 इसकी मेजर डिजीज़ हैं जिनको अगर आप कंट्रोल कर लें तो आपका शेड जो है वो कंफर्टेबल भी रहेगा और आप उसको मतलब आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। एक है इसकी FMD, फुट माउथ डिजीज़ आमतौर पे इसको कहते हैं, और ये आमतौर पे आ जाती है, जिसको मुंह खोर भी हम कहते हैं। इनके खुरों में भी बीमारी आती है, वो वहीं से फिर एक जानवर से दूसरे जानवर में भी चली जाती है। तो इनके खुरों को साफ़ रखने के लिए हम छोटी सी एक डिप बनाते हैं और उसमें पोटाशियम परमैंगनेट डालते हैं, ताकि वो एंटीसेप्टिक के तौर पे वहाँ वो काम करे और वहाँ से जानवर हम गुजारते हैं, तो इनके खुर जो हैं, पाँव जो हैं, वो साफ़ हो जाते हैं। तो फिर भी हमें प्रिकॉशनरी मेजर से, जैसे हम ह्यूमन्स बीइंग में हम ये डालते हैं, वैक्सीनेशंस देते हैं, तो इनको भी हम वैक्सीनेट कर देते हैं हर सीज़न में आने से पहले, कि अगर ये सावन भादों आएगा या ये सर्दियाँ मार्च अप्रैल आएगा तो फ़लाँ डिज़ीज़ आ रही है, डायरिया ने आना है, फुट माउथ डिजीज़ ने आना है, थलेरिया ने आना है, और इस तरह से। फिर इसमें सेकंड जो हाईएस्ट डिसएडवांटेज है बीमारी वाला, वो है ये इनको जो पंजाबी में कहते हैं चिचड़, इंसेक्ट्स बाइट्स है, जो बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरसेस को लेके आता है। अगर उसका एक दफ़ा हमला हो जाए तो फिर वो कंट्रोल, ये जो शेड है आपका, जो एनिमल्स हैं, इनको सेव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो उससे बचने के लिए भी हम इनकी वैक्सीनेशन भी करते हैं और इनको स्प्रे भी करते हैं, अपने विसिनिटी को भी स्प्रे करते हैं इंसेक्टिसाइड से, और अपने जो इनके जो घर हैं जहाँ पे ये बैठती हैं, जिनको हम रेस्टिंग प्लेस कहते हैं, उसको भी करते हैं। फिर ये जहाँ पे खड़े होकर चारा खाती हैं उसको हम स्टैंडिंग एरिया कहते हैं, उसको भी हम वो स्प्रे करते हैं इंसेक्टिसाइड की। और फिर जहाँ पे ये खाना खाती हैं उसको हम फीडिंग कैनाल कहते हैं, तो उसको भी करते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो ही ये गोबर करें तो उसको फौरी तौर पे वहाँ से इनके नीचे से उठा लिया जाए, ताकि वो इनके यूरिन से मिलके कोई वहाँ पे लंबा चौड़ा जो गंद है वो ना डाल सके। तो इसमें इसकी मैनेजमेंट में सफाई जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल अदा करती है। तो वैसे भी इस्लाम में कहा जाता है कि जो सफाई है वो निस्फुल ईमान है, हमारे ईमान का आधे ईमान का हिस्सा है। तो क्यों ना हम अगर वो हम पे अप्लाई होती है तो ये भी एक नेचर का प्रोडक्ट है, ये भी एक नेचर की क्रिएचर है। तो जब हम इनको भी पूरी सफाई देंगे, इनकी वैक्सीनेशन करेंगे, तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ कि आप तशरीफ़ लाए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि अभी हम इसको इस फॉर्म को बनाने के दो ही मकसद थे। एक तो ये था कि हम अपने जिस मुल्क का हम पे कर्ज़ है, जिसने हमें इतना कुछ दिया है, वहाँ हम अपने लोगों को एक खालिस दूध, जिसका ज़िक्र कुरान पाक में भी है, और जिसका ज़िक्र ये जन्नत के जो फिलर्ड है, मशरूबात हैं, उनमें से एक है। और ये वाहिद दुनिया का मशरूब है जो 1 घंटे के बच्चे से लेकर लास्ट तक पिया जाता है। लेकिन बदनसीबी से जो इसमें मिलावट और जो कुछ हुआ, इसने हमारे बच्चों की ज़िंदगियाँ ले ली। और पूरी दुनिया में जितना एंटीबायोटिक नहीं इस्तेमाल होता जितना पाकिस्तान में हो रहा है, और वो सिर्फ इसीलिए हो रहा है कि हमारे बच्चों का इंटेस्टाइनल सिस्टम जो है वो बिल्कुल बर्बाद कर दिया हमने। चंद माह का बच्चा, चंद दिन का बच्चा जो एसिडिक दूध, फार्मलिन वाला दूध या दूसरा दूध पिए, वो कैसे सर्वाइव करेगा? तो हमने इस मकसद को
दूसरा हमारा ये है कि हम अभी इसके बाद हमारा जो सेकंड स्टेप है वो है पास्चराइजेशन का, कि हम अपने कम से कम अगर मुल्क के नहीं तो शहर के लोगों को कम से कम पास्चराइज मिल्क पिलाएं जो बैक्टीरिया से 75 से लेकर 80% बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय कर देता है। और वो बैक्टीरिया होते हैं जो बहुत हार्मफुल हैं, जो टाइफाइड और दूसरी चीज़ें पैदा करते हैं, तो उनसे हम इनको लेके बचाते हैं। पूरी दुनिया में UHT दूध, अल्ट्रा हीट ट्रीटमेंट दूध, जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों ने पाकिस्तान को अपने शिकंजे में जकड़ लिया और उसने फार्मर को भी जकड़ लिया, और उन्होंने अपने प्लांट्स पूरी दुनिया से उठा के पाकिस्तान और इंडिया में लगा दिए हैं। पूरी दुनिया में ये दूध जो अल्ट्रा हीट ट्रीटमेंट का दूध है, UHT दूध जो डब्बों में मिलता है, जिनकी शेल्फ़ लाइफ 1 माह से ज़्यादा है, वो हार्मफुल दूध है। लेकिन वो पाकिस्तान वह दुनिया का मुल्क है जहाँ वो भी लोगों को पीना पड़ता है। पूरी दुनिया में या तो रॉ मिल्क पिया जाता है या पास्चराइज्ड भी वो मिल्क जो लो टेम्परेचर पे ज़्यादा देर के लिए जिसको हम प्रिज़र्व करते हैं, इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं डालते। तो मेरा ख्याल है कि मैं आपके तवज्जुह से ये बात अपने लोगों से कहना चाहता हूँ कि खुदारा इस बात को समझिए, ये जो पास्चराइज्ड दूध है ये ही वाहिद हल है किसी हमारे लोगों की, बच्चों की, बड़ों की सेहत को बरकरार रखने के लिए। तो इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं होता, इसमें उसी तरह से मलाई आती है और उसी तरह से इसका दही बनता है, और ये बिल्कुल हफ्ज़ान सेहत के उसूलों के मुताबिक ऑटोमेटिक प्लांट पे करके बाज़ार में आता है। लेकिन यहाँ पे जो अल्ट्रा हीट ट्रीटमेंट प्लांट्स लगे हुए हैं, बड़ी बड़ी मल्टी 2-3 कंपनियों के आ रहे हैं, तो उनमें से वो क्रीम निकाल लेते हैं 3%। दूध में आमतौर पे 5 से 6-7 तक क्रीम होती है। फैट्स होते हैं जो ज़रूरी हैं हड्डियां बनाने के लिए, उसमें कैल्शियम भी होता है, उसमें सारी चीज़ें होती हैं, उसमें ऑयल होता है। तो वो क्या करते हैं कि वो उसको 3% तो वो निकाल लिया, और फिर उसमें उन्होंने क्या किया कि उसको होमोजेनाइज्ड किया, उससे फिर आप दही नहीं बना सकते। और वो फिर हमसे 35, 40 या 50 रुपए लीटर से लेके वो 140 रुपए का लीटर दे रहे हैं, और 50% उसमें से फैट्स भी निकाल रहे हैं। तो हमने ये डिसाइड किया है कि हम होल फ्रेश मिल्क देंगे, बट वो पास्चराइज होगा लो टेम्परेचर पे, ताकि वो अपने एंजाइम्स, अपने विटामिन्स और अपनी क्रीम जो भी है उसके अंदर उसी तरह से महफूज रहे जैसे नेचुरल दूध में होती है। जी सर, तक अगर कोई और इसमें गाइडलाइन लेना चाहे इस बिज़नेस के बारे में, तो आपका नंबर तो खैर इस पर स्क्रीन पे चल रहा होगा, तो आप अपना एड्रेस भी कोई बता दें। मैं आपको ये अपना एड्रेस बता देता हूँ कि ये 100 WM कच्ची पक्की हड़प्पा रोड साहिवाल पे हूँ। मैं एक रिटायर्ड बायोलॉजी का प्रोफेसर हूँ, और ये मैंने और मेरे बेटे ने इसको मिलके हमने इसको खुद से डिज़ाइन किया, खुद से बनाया, और लोगों से 50% कास्ट जो है उसको हमने रिड्यूस किया है। अगर किसी का ये 15 मिलियन में लगा है तो हमने इसको 7.5 मिलियन में इंस्टॉल किया। इसी तरह से आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में शायद ही कोई आपको ऐसा फार्म मिले जिसकी जो बाउंड्री है वो कच्ची मिले। तो इसके 2-3 एडवांटेज है। मैंने ये कच्ची बनाई है। एक तो ये 75% इस पे जो एक्सपेंडिचर हैं वो कम आए हैं। दूसरा ये हीट को अब्जॉर्ब नहीं करती, ये इससे ये ठंडी रहती है, और जो हवा इसको टच करके अंदर शेड के अंदर आएगी वो वो इतनी हॉट नहीं होगी। और फिर जितना हम अपने जानवरों को भी नेचर के करीब रखेंगे और जितना हम भी रहेंगे उतना ज़्यादा कंफर्टेबल है एनिमल्स के लिए भी और इंसानों के लिए भी। तो हमने कोशिश कर रहे हैं कि इनको हम ये शायद ये भी पहला फॉर्म होगा पाकिस्तान में कि हम इनको ग्रेजिंग पे लेके जाएंगे, अपने फील्ड में इनको ग्रेज करवाया करेंगे ताकि ये इनकी जो फिज़िकल एक्टिविटीज़ हैं कैटल्स की, काउज़ की, ये पूरी हों और ये हेल्दी रहें और हेल्दी दूध दें, ताकि इनमें जो कैल्शियम की डेफिशिएंसी आ जाती है हड्डियों पे आउट ग्रोथ में वो ना आए। ठीक, चलें, जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत खुशी हुई, जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, आज का व्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपनी आरा का इजहार ज़रूर कीजिएगा।
और इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। मैं क्योंकि अब साहिवाल आ चुका हूँ, बार बार आऊँगा। अभी कुछ और चीज़ें भी आपको दिखानी है और देखते हैं अभी हम किधर जाएंगे, टाइम हमें इजाज़त देता है या नहीं देता। तो नाज़रीन अब मुझे दें इजाज़त, मिलेंगे फिर कभी किसी नई जगह, किसी नए मकाम पर, किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।